नहीं, मैं तो जाग रहा हूँ। तुम सपना नहीं देख रहे, ये हकीकत है। तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। आज तुम्हारी छींक की वजह से मेरी जान बच गई, वरना तो वो टाइगर मुझे पकड़ के खा जाता। इसका मतलब आप हिरन नहीं परी हैं? हाँ, और तुम्हारी छींक की वजह से मेरी जान बची है, इसलिए मैं तुम्हें वरदान देती हूँ कि जैसे ही कोई तुमसे कुछ मांगेगा या तुम कुछ कहोगे और उसी समय अगर तुम्हें छींक आ जाएगी तो वो बात पूरी हो जाएगी। जय हो! बड़े भैया, बड़े भैया, बड़े भैया, चमत्कार हो गया, चमत्कार हो गया। मार सुटिया पापड़ वाले ने मोटू मेरे पाए मेरे यार, क्या चमत्कार हो गया यार, बताओ यार, कहाँ हो गया, कैसे हो गया? बड़े भैया, मुझे जंगल में एक परी ने वरदान दिया है, सच्ची मुच्ची। इससे बड़ा मजाक और क्या हो सकता है? हो गया कि और भी बाकी है? अरे मेरी बात ध्यान से सुनो, मुझे एक परी ने वरदान दिया है कि अगर कोई मेरे सामने कुछ भी मांगेगा या मैंने कुछ कहा और उसी समय मुझे छींक आ जाए तो वो बात पूरी हो जाएगी। अरे काहे सुबह सुबह दिमाग गरम कर रहे हो मोटू भाया? तो आप सबको ये लग रहा है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ। लगने से कुछ नहीं होता मोटू भाया, करने से होता है। कर सकते हो तो जल्दी से छींको और बरसात करवा दो। हाँ चाय वाले भैया ने बरसात की बात की और तुम्हें छींक आ गई, तब तो पानी बरसना चाहिए। कहाँ बरसा पानी? झूठ बोलना तो हम चोरों का काम है, लुटेरों का काम है, तुम्हारा नहीं मोटो, बिल्कुल नहीं। मगर तुम अब बिगड़ रहे हो, गलत रास्ते पे बढ़ रहे हो। आज झूठ बोला है, कल चोरी करके चिंगम सर मोटू अपराधी बनने जा रहा है, उसे पकड़ कर जेल में डाल दो। हम अपने पिछले के तजुर्बा में ऐसा वरदान को भी नहीं देखा। ये तो बिल्कुल सच्चा वरदान है। देखो पानी बरसने लगा। अरे भाई, देखा तुमने? मोटू को किसी परी ने वरदान में जादुई शक्ति दी है। तो चलो भैया मोटू से मिलते हैं। सच्चा वरदान? ये सब वरदान मोटू को ही क्यों मिलते हैं, मुझे क्यों नहीं मिलते? लेकिन कोई बात नहीं, मेरे शैतानी दिमाग के किचन में एक तूफानी आइडिया पक रहा है। वरदान चाहे जिसे भी मिले, फायदा मेरा होगा। कैसे बॉस, कैसे?